हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आप देख सकते हैं यूपी ट्रिपल एससी यानी कि उत्तर प्रदेश सबऑर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन कमीशन के जूनियर असिस्टेंट 2016 पोस्ट के टाइपिंग टेस्ट के रिजल्ट रिलीज हो चुके हैं। आप यहां से अपने रिजल्ट चेक कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप डायरेक्टली वहां से भी इस ऑफिशियल नोटिस को डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई दूसरी जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं या मुझे मेल भी कर सकते हैं। मैंने अपनी मेल आईडी वीडियो के लास्ट में दे रखी है। ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड टाइमली अपडेट से जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दें, जिससे कि मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। थैंक यू।